हॉस्पिटल की आधी रात बनी भयानक रात। शेरू एक हॉस्पिटल में बहुत बड़ा डॉक्टर था, जहाँ जिंदा पेशेंट को ग्रीन बैज और मरे हुए को लाल बैज लगाया करते थे। आज शेरू को कुछ काम से बेसमेंट में जाना था, इसलिए लिफ्ट का दरवाजा खुलता है। लिफ्ट में एक बूढ़े अंकल के सिवाय और कोई भी नहीं था। शेरू को अजीब लगता है क्योंकि अंकल ने कोई भी बटन नहीं दबाया था और थोड़ी ही देर में लिफ्ट बेसमेंट तक पहुँच जाती है। पर जैसे ही दरवाजा खुलता है, एक लंगड़ा आदमी दौड़ते हुए आ रहा था। शेरू आपसे लाइक सब्सक्राइब करने को बोल रहा है तो जल्दी से कर दो। चिट्टू डर के मारे फटाफट बटन दबाकर ऊपर जाने लगता है। लिफ्ट में मौजूद अंकल पूछते हैं बेचारे के साथ ऐसा क्यों किया। शेरू कहता है उसने रेड बैज पहना था जो कल ऑपरेशन में ही मर गया था। तभी अंकल अपना रेड बैज दिखाते हैं।